फ्यूल प्रेशर रेगुलेटर, ये कोड आएगा तो कट कट की आवाज़ आएगी इंजन में और एक्सीटर नहीं पकड़ेगी। तो एक्टिव में ये कोड, इसको क्लियर करते हैं। क्लियर करने के बाद भी ये कोड एक्टिव में ही रहा है, इसका मतलब परमानेंट दिक्कत है। तो सबसे पहले स्कैनर बंद करते हैं और गाड़ी की केबिन उठा के देखते हैं। जो इसका पंप का सॉकेट है, इसका कोड है ये फ्यूल प्रेशर रेगुलेटर P0090। ये पंप पर सॉकेट लगा हुआ होता है, ये मीटरिंग यूनिट का इसका कोड है। तो इसके वायर कुछ डीजल में सड़ रहे हैं और इसका एक तार भी कट गया है ये। तो ये तो मुझे पहले ही पता चल गया था इसमें बिना स्कैनर लगाए, क्योंकि कट कट की आवाज़ आ रही थी। ये तार टूट जाएगा तो इंजन में साउंड आएगा और एक्सीटर नहीं पकड़ेगी। तो इसको अच्छी तरीके से लगाना है। तो ये सॉकेट बाहर निकाल दिया इसका हमने। अब